तो आज मैं सुबह उठ के न्यूज देख रहा था एंड उसमें दिखा रहे थे कि इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, शहर की ट्रेन हुई बेकाबू, पुलिस ट्रेन को रोकने में अभी तक नाकामयाब। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि ट्रेन में कोई भी लोको पायलट नहीं है, ट्रेन ऑटो पायलट मोड पे चल रही है। भाई साहब ट्रेन को किसी भी कीमत पे रोकना पड़ेगा और पुलिस इसको अभी तक रोक नहीं पाई है, तो मेरे को कुछ करना पड़ेगा। तो ये मेरी 5 करोड़ की रोल्स रॉयस है जिसकी ब्रेक बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है, तो इसको मैं ट्रेन की पटरी के बिल्कुल बीचों बीच खड़े करके ब्रेक दबा देता हूँ एंड होप सो ट्रेन रुक जाए। एंड अभी सामने से ट्रेन आ रही है भाई, ब्रेक दबा के रखता हूँ और भाई ट्रेन मेरी गाड़ी के ऊपर चढ़ गई और गाड़ी का तो पूरा कचूम्बर निकाल दिया भाई साहब ट्रेन बहुत ही ज्यादा स्पीड में, इसको रोकना तो भाई मुश्किल ही नहीं नामुमकिन लग रहा है। लगता है अभी अपनी पावर दिखानी पड़ेगी। रुक जा, मर गया।